बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टेक्निकल माइंड में खुशामदीद। नाज़रीन ये देखें, हमने 17 इंच की एलईडी ओपन की है। प्रॉब्लम इसके अंदर क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये हमने इसकी सप्लाई को लगाया मेन स्विच के अंदर, और जब हम यहाँ से देखेंगे कि इसका इंडिकेटर जो है वो ख़ुद ब खुद ऑन ऑफ हो रहा है, यानी कहीं ना कहीं से तो इसके वोल्टेज जो हैं वो ड्रॉप हो रहे हैं, जिसकी वजह से ये देखें इंडिकेटर इसका ग्रीन और ऑरेंज हो रहा है। तो उसको चेक करने का जो तरीक़ाकार है वो ये है कि मैं इसकी सप्लाई को निकाल देता हूँ मेन स्विच से। तो ये वाली जो सप्लाई है, हमने ये देखना है पहले कि क्या इस सप्लाई से आउटपुट जो है वो वीजीए कार्ड को मिलती है। अगर तो यहाँ से आउटपुट जो है वीजीए कार्ड को नहीं मिल रही तो हमारी इस सप्लाई के अंदर फ़ॉल्ट है, जो कि वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं और आ रहे हैं। और अगर आउटपुट यहाँ पे यानी इसको इनपुट मिल रही है उसकी आउटपुट, तो हम यहाँ पे चेक करेंगे कि यहाँ पे अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो फिर ये इंडिकेटर इसका मसला कर रहा है, तो इस वाले कार्ड के अंदर प्रॉब्लम है। तो अभी मैं ज़रा कैमरे को थोड़ा सा सेट कर दूँ और फिर आपको तसल्ली से समझाता हूँ। तो ये देखें, मल्टीमीटर को हमने सेट कर लिया है। पहले जो है वो हम इसके स्विच को लगाएंगे मेन सप्लाई के अंदर। फिर उसके बाद ये देखें कि इसका इंडिकेटर जो है वो उसी मसले में है, इसकी लाइट को ग्रीन और ऑरेंज कर रहा है। तो इसकी नेगेटिव प्रोब को हमने लगाया ग्राउंड के साथ, और पॉजिटिव को हम चेक करेंगे यहाँ पे कि इसके इनपुट पे 5 वोल्टेज हमें मिलते हैं। अगर तो मिल रहे हैं, ये देखें 5 वोल्टेज जो है वो मुसलसल हमें इसके मिल रहे हैं, तो मतलब इसका ये है कि यहाँ से जो आउटपुट है वो बिल्कुल ठीक हो रही है, इनपुट जो है वो इसके अंदर भी मिल रही है। अब यहाँ से हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। तो इसके वोल्टेज जो है वो चेक करने के लिए अगर आप देखें कि ये जो यहाँ पे रेगुलेटर लगा हुआ है, इस रेगुलेटर के इनपुट पे 5 आ रहे हैं वोल्टेज, और इसके आउटपुट पे देखते हैं कि कितने वोल्टेज हमें मिलते हैं। ये देखें आउटपुट पे इसके 3.3 वोल्ट जो है वो बिल्कुल ठीक मिल रहे हैं। फिर यहाँ से वोल्टेज जो है वो इसके अंदर फैल जाते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से वोल्टेज जो है वो आ जाते हैं ये वाले रेगुलेटर के अंदर। तो इसके इनपुट पे देखते हैं कि वोल्टेज, ये देखें इसके इनपुट पे ये वाले 3.3 वोल्ट मिले हैं, और इसके आउटपुट पे जो है वो 1.8 वोल्ट भी मिल रहे हैं। फिर यहाँ से जो वोल्टेज जो हैं वो इस वाले 8 पिन वाले आईसी के अंदर आते हैं। इस आईसी के अंदर 3.3 वोल्ट ही हमें मिलने चाहिए। तो अभी जो है मैं इस आईसी के ऊपर यहाँ पे प्रोब को लगाता हूँ, तो यहाँ पे हमें 3.3 वोल्ट पूरे नहीं मिल रहे। ये देखें, तो ये जो आईसी है इसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम फ़िलहाल है। तो अभी जो है मैं किसी पुराने वीजीए से लेके ये वाला आईसी यहाँ पे लगाता हूँ। ये देखें यहाँ पे हमने जो इसकी मेन चिप के साथ ये आईसी लगा हुआ है, इसको हम उतार के वहाँ पे लगाएंगे और फिर देखते हैं कि क्या सूरत हाल निकलती है। तो ये देखें, हमने जो है वो इसका 8 पिन वाला आईसी दूसरे जो है वो वीजीए कार्ड से निकाल के इसके अंदर लगा दिया है। अब जो है मैं इसकी इंडिकेटर वाली जो वायर है वो मैं लगा देता हूँ जहाँ से हमने उतारी थी, और फिर उसके बाद मैं इसको सप्लाई लगा के देखता हूँ। तो ये देखें इंडिकेटर जो है वो इसका ग्रीन हो चुका है, यानी ये जो एलसीडी है हमारी ऑन हो चुकी है। अब ज़रा मैं चेक करता हूँ इसके वोल्टेज कि जिस जगह पे हमें 3.3 3.5 वोल्टेज चाहिए थे वो मिलते हैं या नहीं। ये देखें, ये हमने जो आईसी लगाया है ये देखें, इस आईसी के ऊपर हमें वोल्टेज जो है वो 3.3 मिल चुके हैं। ये देखें, जबकि पहले हमें 2.5 2.6 वोल्टेज मिल रहे थे। तो अब ज़रा इसको डिस्प्ले भी लगा के देखते हैं।
तो ये देखें LCD भी हमारी ऑन हो चुकी है। अगर आपको भी LCD की रिपेयरिंग में मसला आता है तो आप भी इस तरह से अपनी LCD वगैरह ठीक कर सकते हो। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियोज़ को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।